दोस्तों, गाड़ी के सस्पेंशन सिस्टम में आप ये जो मड और ग्रीस देख रहे हैं, ये गाड़ी का एक्सल बूट फटने की वजह से इसके ऊपर लगी है। जब गाड़ी का एक्सल बूट फट जाता है तो इसकी सारी ग्रीस बाहर आ जाती है और एक्सल के अंदर पानी और डस्ट जाना शुरू हो जाती है। पानी और डस्ट से एक्सल डैमेज होता है, ख़राब हो जाता है। और इसके सिम्टम्स ये हैं कि ड्राइव के दौरान कटिंग में एक्सल नॉइज़ करता है, आवाज़ करता है और गाड़ी एक सर्टेन स्पीड पर जाके वाइब्रेशन करना शुरू कर देती है। तो जब कभी भी आपको मौका मिले, गाड़ी को लिफ्ट अप करके इसके सारे एक्सल बूट्स चेक कर लिया करें। अगर ये कटे फटे हैं तो इनको टाइम पे रिप्लेस करवा दें। अगर आप इसे ऐसे ही ड्राइव करते रहे तो आपको पूरा एक्सल रिप्लेस करवाना पड़ेगा।